अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल हकीम जवाद मुस्तफ़ा। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं विकार का ज़्यादा आना। विकार क्यों ज़्यादा आते हैं, क्या इसका इलाज है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। तो चलते हैं बिना टाइम ज़ाया किए अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको विकारें आती हैं, यानी कि गैस ज़्यादा बनती है। ये दरअसल असाबी मसला है। नब्ज़ अगर देखी जाए तो नब्ज़ उसकी बिल्कुल डूबी होगी, हड्डी के करीब होगी। ज़ुबान के ऊपर सफ़ेद तह जमी होगी, आँखों का रंग सफ़ेद होगा, ज़ुबान उसकी सफ़ेद होगी, पेशाब उसे कसरत से आएगा और ज़्यादा आएगा और बार बार आएगा। ये असाबी मसला है। उसके जिस्म में रतूबत ज़्यादा होगी, रतूबत यानी कि ठंडा जिस्म होगा उसका। बीपी उसका लो होगा, खून उसका गाढ़ा होगा, खून उसका गाढ़ा होगा। तो इसका आप इलाज लिख लें। ये 4 चीज़ें आप ले लें। अजवाइन देसी 10 ग्राम, सुर्ख राई 10 ग्राम, तेज़पात 10 ग्राम, गंदा कामला सार 30 ग्राम। इसका आप सफ़ूफ बना लें। आधी चम्मच सुबह और आधी चम्मच रात को पानी के साथ इस्तेमाल करें। और दूसरा नुस्खा, ये दोनों नुस्खे आपने इकट्ठे लेने हैं। दूसरा नुस्खा, लौंग 10 ग्राम, जलवत्री 10 ग्राम। इस जलवत्री को कुछ इलाके में जवत्री भी कहते हैं, 10 ग्राम। दालचीनी 10 ग्राम। ये 3 चीज़ें आप ले लें। इसका भी सूप बना लें। चाय वाला आधा चम्मच सुबह शाम पानी के साथ इस्तेमाल करें। इस तरह आप इलाज करें। 15 दिन 15 दिन ये दवाई इस्तेमाल कर लें। 15 दिन में मरीज़ बिल्कुल ठीक हो जाएगा। दूसरे दिन से रिलीफ मिलना शुरू हो जाएगा। हर घर में इस तरह की हिकमत पहुंचनी चाहिए। ये बहुत आसान नुस्खे हैं। किसी भी पंसार के पास आप चले जाएं, आसानी से मिल जाता है। ये इतनी मुश्किल चीज़ें नहीं है। जिस दुकानदार को भी आप मेरी वीडियो दिखाओगे, वो तुम्हें ये चीज़ें दे देगा आसानी के साथ। ये बिल्कुल आम चीज़ें हैं, हर पंसार से मिल जाती है। तो मज़ीद ऐसी वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाज़मी करें। दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफ़िज़।